ट्यूसडे था, मुझे बहुत बिरयानी की क्रेविंग्स हो रही थी। आप देख सकते हैं बिरयानी बन रही है, ये अंडर प्रोसेस है। मैं कंचुली घुमा के सारा क्रेडिट ले रही हूँ, लेकिन सच बात तो ये है कि मेरी मम्मा ने बनाया है। यार ये फ्राइड अनियंस है ना, मुझे इतना पसंद है, मैं इसको ऐसे ही खाती हूँ। एंड मम्मा फिर से आ गई, उनको डाउट था कि कहीं मैं ये प्याज चुरा के ना खाऊँ, लेकिन मैंने चुरा के खा लिया। एनी हाउ आई मैनेज टू स्टील ऑल दीज अनियंस। एंड ये बिरयानी ना मम्मा की हाथ की यार इतनी पसंद है। मुझे कमी थी इसमें, रायता नहीं आज बन पाया, फिर भी हम लोगों ने, ये बच्चे छोटे छोटे खा रहे हैं क्योंकि ये भी बहुत कीड़ा है बिरयानी के। ये कैसे स्माइल